गाइस गुड मॉर्निंग। आप सभी का यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। सभी फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करें देख करके। देखिए सर्दी के मौसम में इस तरह से गलियां बस्तियां सुनसान हो जाती हैं, तो हम आपको उन गलियों के बारे में दिखाते हैं। किस तरह से सभी लोग जो हैं अंदर कमरे में बंद हो जाते हैं और बहुत ही कम लोग निकलते हैं। देखिए सर्दी कितनी ज़्यादा हो रही है। पहले तो आपको दिखाते हैं आज सर्दी कितनी ज़्यादा है। देखिए बाहर कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है। देखिए इतनी ज़्यादा सर्दी हो रही है कि आगे तक कभी कोई भी आदमी नहीं दिखाई दे रहा। देखिए देखिए कितनी ज़्यादा सर्दी हो रही है। और यहाँ पे रहने वालों का देखिए वे बिल्कुल भी काम से के लिए बाहर नहीं निकल रहे हैं। देखिए बिल्कुल सुनसान पड़ा है। देखिए ऐसे सर्दी के मौसम में सभी अपने घर में बंद रहते हैं, अपने अंदर ही खाना बनाना सभी काम करते हैं। देखिए किस तरह से सुनसान सन्नाटा पड़ा हुआ है। सुबह के 11 बज चुके हैं, बजने वाले हैं। 11 बजे तक भी सभी आदमी ऐसे ही बैठे हुए हैं। देखिए ऐसे छोटे छोटे बच्चे देखिए देखिए इस तरह से सभी घरों में बंद है अपने। एक बूढ़ा देखिए बेचारा सेक रहा है। और ताऊ जी ठीक ठाक? बढ़िया। सर्दी ज़्यादा हो रखी है। हाँ ठंड ही ज़्यादा हो गई है। ठंड को क्या करोगे? हैं? ठंड को करोगे क्या? हाँ सही गल है, क्या करें, कुछ भी नहीं हो सकता। ठंड में तो बाहर निकलने का टाइम ही नहीं मिल पाता। अरे कहाँ हिम्मत पड़ती है। सर्दी वैसे अब इतनी नहीं हुई वैसे, फिर भी लेकिन है कभी कभी ज़्यादा। 2 दिन तो वैसे मौसम सही रहा। ये पछिया चला था से मौसम सही रहा। हाँ अन्य सब ऐसे ही रहा। ये पूर्वाई चलेगी जब तक ऐसे ही रहेगा। हाँ जब तक ऐसे ही रहेगा। चलो सर्दी भी होनी ज़रूरी थी। सर्दी भी जरूरी है। हाँ चलो देखो 26 जनवरी बाद मौसम साफ होगा। हाँ हाँ ये तो सही है। कोई कितना भी जोर लगाए। हाँ हाँ देखिए कैसे बुजुर्ग आदमी जो है जला के गिट्टी बैठे हुए हैं, सेक रहे हैं। इस तरह से देखिए एक बच्चा बाहर घूम रहा है। देखिए किस तरह से ये यहाँ की देखिए कोई दूर तक नहीं दिखाई दे रहा है। देखिए बिल्कुल सुनसान पड़ा हुआ है। सर्दी के मौसम में और को कहाँ जाएगा, सभी ऐसे ही हैं। देखिए किस तरह से सर्दी हो रखी है, धुंध पड़ रही है, कोहरा बहुत ज़्यादा हो रहा है। देखिए तो गाइस आज का देखिए इसमें कि आपने किस तरह से देखा इसको, और इसको जो है लाइक कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें यूट्यूब चैनल पर। आप अपने भाई को अधिक से अधिक लाइक कमेंट शेयर करते रहें और हमारे चैनल पर नई चीज़ देखते रहें। हम आपको उससे दिखाते रहेंगे। चलिए अब हम चलते हैं वापस अपने कमरे पे। ठंडी ज़्यादा लग रही है। तो हेलो गाइस, हमने आपको दिखाया। थैंक यू आप सभी को देखने के लिए और सपोर्ट करने के लिए।